सो यहाँ पर इस कमरे के अंदर एक चोर होता है और यह दोनों पुलिस वाले इस चोर को पकड़ने के लिए आते हैं, पर यह चोर इन दोनों के साथ कुछ ऐसा करता है जिसको देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो यह चोर इस खिड़की के रास्ते बाहर आता है, उसके बाद यह इस जानवर के ड्रेस को पहन लेता है। तो क्या सच में यह दोनों पुलिस वाले इस चोर को पकड़ पाएंगे? या देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यह चोर है जो जानवर के कस्टूम को ड्रेस को पहन लेता है, उसके बाद यह पुलिस वाला जैसे ही पीछे मुड़ता है और इस जानवर को देखता है तो यह एकदम से डर जाता है। उसके बाद जैसे दूसरा पुलिस वाला इसको देखता है तो यह दोनों डरकर भाग जाते हैं।